नमस्कार भाइयों, दादा दौड़ा डेयरी फार्म परिवार में फिर से आपका स्वागत है। ये आपका दादा दौड़ा डेयरी फार्म मैडा गांव, जिला व तहसील चरखी दादरी, हरियाणा में है। भाइयों, सबसे पहले वंदे गौ मातरम। गौ हमारी पूजनीय माता है, जन्म जन्म से हमारा नाता है। राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय गौ माता। भाइयों, आपको सबसे पहले हम तहे दिल से धन्यवाद करते हैं कि आप अपने इस दादा दौड़ा डेयरी फार्म परिवार के साथ जुड़े हैं और निरंतर आप अपनी इस दादा दौड़ा डेयरी फार्म की जो वीडियो देखते हैं, इतना स्नेह देते हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज जो हम एक स्पेशल वीडियो लेकर के आए हैं, आपके दादा दौड़ा डेयरी फार्म की जितनी भी गौ माताएँ हैं, उनमें से कुछ आपको जानकारी के लिए कैसी कैसी गौ माताएँ आपके दादा दौड़ा डेयरी फार्म पे रहती हैं। तो चलिए, जो नए साथी हमारे पहली बार जो वीडियो देख रहे हैं, वो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, बेल आइकन करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। भाइयों, आपके सामने जो गौ माताएँ दिखाई जा रही हैं, इनमें प्योर 100% थारपारकर, राठी, चोलिस्तानी, गदरी, हरियाणवी, आपकी थारपारकर और जो मूल भारतीय नस्लें होती हैं, गिर हुई, जो मूल भारतीय नस्लें होती हैं, उनमें से कुछ गौ माताएँ दादा दौड़ा डेयरी फार्म पे रहती हैं। और आपके दादा दौड़ा डेयरी फार्म इस परिवार में इन गौ माताओं से घी, दूध प्राप्त किया जाता है, जो घी बिक्री के लिए भी होता है, और गौमूत्र ब्रीडिंग का जो कार्य किया जाता है, साथ ही साथ जो नस्ल संवर्धन जो कार्य होता है, उसके लिए अच्छी से अच्छी कोशिश की गई है। रिकॉर्डेड बुलों की व्यवस्था की गई है। आप अपने सामने देख सकते हैं, 7237 का जो ये बेटा है वो मौजूद है, सर्विस दे रहा है। इसकी कुछ बछड़ियाँ भी हमें प्राप्त हुई हैं और आगे भी हमें उम्मीद है अच्छी से अच्छी नस्ल का जो हम सुधार कर सकें, चयन कर सकें, यही हमारा उद्देश्य है। कुछ गौ माताएँ बिक्री के लिए भी रहती हैं, कुछ खर्च चलाने के लिए इन गौ माताओं का। और आपको जानकर अति खुशी होगी कि आप देख सकते हैं 20-20 लीटर, 20 प्लस तक की भी देसी गौ माताएँ आपके दादा दौड़ा डेयरी फार्म में रहती हैं। आप देख सकते हैं अपने सामने छोटी छोटी बछड़ियाँ बहुत अच्छी खासी तैयार की हुई है। और फार्म से जो सूरतगढ़ स्पेशल जो CCBF फार्म है थारपारकर नस्ल का, वहाँ से बछड़ियाँ गौ माताएँ ऑक्शन के माध्यम से प्राप्त की गई हैं। और आप देख सकते हैं लोकल भी अच्छी ब्रीडिंग की जो दूध लाइन की गौ माताएँ हैं, वो भी हैं। वीडियो एक माध्यम मात्र होता है जो हम सब तक जानकारी पहुंचाता है। बाकी कहीं से भी गौ माता लें, आप अपना चयन करके ही लें। आप देख सकते हैं लगभग आपके दादा दौड़ा डेयरी फार्म में 20 से 30 गौ माताएँ छोटी बड़ी मिलाकर के मौजूद रहती हैं। अच्छा इनका रखरखाव किया जाता। हमारी कोशिश रहती है कि इनको बहुत अच्छे ढंग से तैयार किया जाए। कच्चे की भी, पक्के की भी, सब तरह की व्यवस्था की गई है। अच्छे शेड जो बनाए गए हैं, और भी प्रयास चल रहे हैं। और जो नस्ल का जो बात आती है, 4-4 पीढ़ी तक माँ और बाप की दोनों लाइन से बच्चे में गुण आते हैं। और जो है ना, वैसे तो जो प्राकृतिक गर्भाधान है वही प्रक्रिया अच्छी होती है। बुलों की द्वारा अगर हम गौ माताओं को गाभिन कराते हैं तो उनमें बीमारियां आने के चांस कम होते हैं, बहुत कम बीमारियां आती हैं। लेकिन फिर भी किसी सिंगल
गोपालक के पास या किसान भाई के पास अगर गोमाता है तो वो उसके लिए बुल की व्यवस्था रखना बहुत मुश्किल बात है। तो वो अपना कहीं से भी अगर सीमन की जो प्रक्रिया है उसमें रिकॉर्डेड ही सीमन यूज करें, अच्छे से अच्छी ब्रीडिंग का चयन करें, भले ही आपको 150 किलोमीटर क्यों न जाना पड़े। जो सरकारी संस्थाओं में अच्छे से एक अव्वल दर्जे के बुल होते हैं वो उनका चयन करें, चाहे वो किसी भी नस्ल में हो। काफ़ी संस्थाएं हैं जो अच्छे से अच्छे रिकॉर्डेड की थार पार करो, चाहे राठी हो, साहिवाल में हो या गिर में हो या चोलिस्तानी, गदरी, हरियाणवी, सब जगह अवेलेबल होते हैं। तो आप लोकल सीमन न यूज करें। और वापिस हमारी जो ये मूल भारतीय नस्ल की गौमाता है, आप देख सकते हैं इन पे हमें आना ही होगा, क्योंकि अनेक बीमारियों से अगर हमें बचना है तो हमें मूल भारतीय नस्ल की जो गौमाताएं होती हैं उन पे ही आना पड़ेगा। और हमारी ही कमजोरी है कि हमने विदेशी नस्लों के चक्कर में हमारी देसी नस्लों का जो ट्रांसफ़र किया है, विदेशी नस्लों के जो सीमन यूज कर करके, और हमने इनकी नस्लें बिगाड़ी हैं। वैसे ही हम वापस भी उनसे जो क्रॉसिंग ब्रीड है धीरे धीरे 2, 3, 4 पीढ़ी बाद हम मूल भारतीय नस्ल पे उनको फिर से ला सकते हैं। आप देख सकते हैं लोगों का ये मानना होता है कि ये जो मूल भारतीय नस्ल की गौमाताएं होती हैं अग्रेसिव ज़्यादा होती हैं, मारती हैं, सने कम करती हैं। ऐसा कतई नहीं होता भाइयों, बल्कि इसका विपरीत होता। आप देख सकते हैं एक जो है ना आपके इस फार्म में जो ये भाई आपको घूम करके दिखा रहे हैं, छोटा बच्चा भी, बड़े से बड़ा जो बुल है उसके पास भी, गौमाताओं के पास भी, तो ये कितना स्नेह करते हैं। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी गौमाताएं प्यार की भूखी होती, स्नेह की भूखी होती हैं। इनके अंदर अगर हम ज़्यादा समय व्यतीत करेंगे, इनको के पास रहने की कोशिश करेंगे, इनसे जितना स्नेह करेंगे उतनी ही ये शांत होंगी। और आप देख सकते हैं कि नंदी होते हुए भी, एक बुल होते हुए भी, आप छोटे बच्चे को भी देख सकते हैं कितना प्यार से, मानो कि इनका एक ऐसा नाता है इस बुल का कि ये हमारे इंसानों के बगैर तो ये रहना ही पसंद नहीं करता, इतना स्नेह करता है। आप देख सकते हैं कितनी जुगाली कर रहा है छोटा बच्चा, इसको स्नेह करता है, आप देख सकते हैं। और जो अच्छी से अच्छा हमारा ध्यान रखते हैं कि हमारे दोस्तों तक, किसान भाइयों तक हम जैसी गौमाता हो वैसी ही बताएं, वैसी ही वहाँ तक उनके माध्यम तक हम लेकर के आएँ। चाहे वो 10 लीटर दूध की हो, चाहे वो 20 लीटर दूध की हो, या वो जैसा भी स्वभाव हो, हम वैसा ही बताने का प्रयास करते हैं। कोई आपके दादा दौला डेयरी फार्म में बनावटी खेल नहीं होता। आपको अति प्रसन्नता होगी। काफ़ी भाई यहाँ से जो वीडियो के माध्यम से जो हमने दिखाने का भी प्रयास किया, गौमाता लेकर के गए हैं। हम अच्छे किसान को, अच्छे गौ प्रेमी को सेवा करने के लिए गौमाताएं उपलब्ध कराते हैं। और आप देख सकते हो, तो आपने हमें इतना प्यार दिया, स्नेह दिया, निरंतर वीडियो में बने रहे, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों, धन्यवाद।